इस कविता का शीर्षक है तुम साथ होते हो तो गालों में पूर्णिमा के चंद्रमा के गड्ढे पड़ जाते हैं मेरी सुंदरता से लजा के। तुम साथ होते हो तो विदा करने दूर तक आ जाता है आकाश गंगा में तैरता चंद्रमा। तुम साथ होते हो तो दिव्य सपनों की सुषमा फैलती जाती है चतुर्दिक मेरे। तुम साथ होते हो तो कोई डायरी मेरी भरता जाता है अनगिन रंग बिरंगी इंद्रधनुषी कविताओं से। तुम साथ होते हो तो आवाज झिंगुर की मुझे बंसरी सी लुभाती है। तुम साथ होते हो तो बारिश धूप से हमें बचाने को सावन की वसुधा जगह जगह बादल और पेड़ों की छतरी तान लेती है। तुम साथ होते हो तो स्मर के शर उल्टे उसी पर चल जाते हैं। स्मर के शर यानी कामदेव के बाण। तुम साथ होते हो तो एक नई दिव्य लिपि एक नई वर्णमाला मौन की भाषा नई एक सपनों की मिल जाती है मुझे। तुम साथ होते हो तो आनंद का महासागर लहराता है अंदर मेरे। तुम साथ होते हो तो जग की समस्त रूप राशि लय होती दिखती है तुम में। तुम साथ होते हो तो प्रकाश का एक सुंदर द्वीप बन जाते हैं हम। तुम साथ होते हो तो तुम्हारे सर्वव्यापी होने का अर्थ पता चलता है मुझे। तुम साथ होते हो तो बूढ़े समय की सांसें नहीं फूलती। तुम साथ होते हो तो शब्दों के अनमने अर्थ अनुभूतियों के दिव्य परिधान से सज जाते हैं। तुम साथ होते हो तो तुम्हारी ही कविताएं तुम्हें सुनाती जाती हूँ मैं। तुम साथ होते हो तो मेरी बूंद भर की प्यास मिटाने सुधा सागर लहराता रहता है। तुम साथ होते हो तो मुखड़ा जग का फूलों सा खिल जाता है। तुम साथ होते हो तो गुमनामी सबसे बड़ा सम्मान लगती है मुझे। तुम साथ होते हो तो ग्रीष्म का प्रचंड विवस्वान शरद सुख कर अंशुमाली हो जाता है। विवस्वान और अंशुमाली का अर्थ सूर्य होता है। तुम साथ होते हो तो राह के पेड़ पौधे अपने साथ चलते हैं अपनी कविताएं सुनाते हुए। तुम साथ होते हो तो हवाएं गीत गाती हैं विहंगवृंद वीणा बजाते हैं लताएं नृत्य करती हैं। तुम साथ होते हो तो फकीरी सबसे बड़ी अमीरी लगती है मुझे। तुम साथ होते हो तो जीवन का हर अनुभव गहरा व्यापक और अतीन्द्रिय होता जाता है। तुम साथ होते हो तो जीवन चेतना में स्थित द्वंद्व और अवरोध अपसारित होते जाते हैं। तुम साथ होते हो तो सृष्टि हर पल उत्सव मनाती है। तुम साथ होते हो तो अंबर की हथेलियों पर मेहंदी रच जाते हैं सारे पौधे। तुम साथ होते हो तो पुष्प सारे पेड़ों के मस्तक पर सजे तुम्हारे दिखते हैं। तुम साथ होते हो तो सारी सारी रात अंबर की गलियों में तारों की फुलझड़ी हम जलाते हैं। तुम साथ होते हो तो भोर का जादूगर सित सित कर को नील पयोधी में डाल उसे अरुण सूर्य बनाता है। सित यानी श्वेत सितकर यानी चंद्रमा। तुम साथ होते हो तो मन में शुचिता सागर लहराता है। उर्नुपुर झनन झन बजते हैं इंडोरों से अंबर यह सज जाता है। इंडोरे यानी झूले। तुम साथ होते हो तो ओर ओर से जीने लगता है जीवन मुझे। तुम साथ होते हो तो मेरा मैं खो जाता है कहीं ढूंढने पर भी नहीं मिलता।
तुम साथ होते हो तो सिर्फ तुम ही होते हो, मैं नहीं होती, होना भी नहीं चाहती। वस्तुतः यह एक प्रेम कविता है। प्रेम अपने प्रेमी से भी या फिर ईश्वर से भी। इसमें मैंने स्वयं को एक स्त्री के रूप में कल्पित किया है। वह इसलिए भी कि अपने वाङ्मयों में पुरुष सिर्फ ईश्वर को माना जाता है। और जब यह कविता यहाँ पर पहुँचती है, तुम साथ होते हो तो सिर्फ तुम ही होते हो, मैं नहीं होती, होना भी नहीं चाहती। यहाँ यह कविता अद्वैत की लब्धि पर जाकर समाप्त हो जाती है। जब आध्यात्मिक पथ पर बढ़ते हैं तो प्रारंभ में मैं प्रबल होता है। मैं और तुम यानी ईश्वर, इसके बीच एक रेखा होती है पतली सी, जिसे पार करना बहुत मुश्किल होता है। और जब यह मैं और तुम मिलकर एक हो जाते हैं तो उसे ही अद्वैत की लब्धि कहते हैं, जिसे कबीर ने इस तरह कहा है, प्रेम गली अति साकरी या में दो न समाए, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही। जना वितान सजना वितान